सेना के कुत्तों की सेहत का क्या है राज? कैसे आती है इनमें इतनी ताकत? एक आम इंसान से अच्छा होता है आर्मी डॉग्स का खाना। सेना अपने वफादारों को देती है शाही सुविधा। वैसे कुत्तों को सबसे वफादार जानवर माना जाता है, लेकिन अगर बात सेना के कुत्तों की करें तो ये दुश्मन के लिए मौत का दूसरा नाम होते हैं। अतीत में आतंकियों के खिलाफ किए गए कई ऑपरेशनों में आर्मी के डॉगी ने अहम भूमिका निभाई है, लेकिन शायद कम ही लोगों को पता होगा कि आर्मी अपने जाबाजों को कैसे तैयार करती है और इनकी दिनचर्या कैसे शुरू होती है। दरअसल 3 हफ्ते की बेसिक ट्रेनिंग में डॉग को आदेश मानने की शुरुआती सबक दिए जाते हैं। इसके बाद 36 हफ्ते की ट्रेड ट्रेनिंग होती है। सुबह 6 बजे डॉग को उसके कैनल से बाहर निकाला जाता है। 6:30 बजे पीटी और 4 किलोमीटर की दौड़, 8:30 बजे 1 घंटे का ब्रेक और फिर 9:30 बजे उनकी मालिश की जाती है। 10 बजे डॉगी को खाना और उसके बाद लगातार अलग अलग ट्रेनिंग होती है, जिसमें विस्फोटकों को खोजना, घुसपैठियों का पीछा करना, इलाके की निगरानी करना और हमले में सैनिकों के साथ चलना सीखना शामिल है। अब आपको एक मिलिट्री डॉग की डाइट के बारे में बताते हैं। एक मिलिट्री डॉग की एक दिन में 480 ग्राम आटा का चावल, 680 ग्राम मांस या 2 अंडे और लगभग 1.25 लीटर दूध, 230 ग्राम सब्जियां और 30 ग्राम डॉग बिस्किट दिया जाता है। और ये सब साफ सुथरे और आधुनिक कुक हाउस में तैयार होता है। हर डॉग का अपना किट बैग होता है, जिसमें उसकी जरूरत का व्यक्तिगत सामान होता है और ये किट बैग ठीक किसी सैनिक के किट बैग की तरह होता है। डॉग ट्रेनिंग के नए तरीकों में उसे रस्सी से नहीं बांधा जाता। उसे कंट्रोल करने के लिए पास होने पर आंखों से ऑर्डर दिए जाते हैं, थोड़ी दूर होने पर हल्की सी टिक के सहारे और ज्यादा दूर होने पर गर्दन में बंधे इलेक्ट्रॉनिक कॉलर में वाइब्रेशन के जरिए। इससे डॉग को 200 से 300 किलोमीटर दूर भी कंट्रोल किया जा सकता है।